एक बार की बात है, जंगल में एक छोटी सी नदी थी जिसमें बहुत सारे छोटी छोटी मछली रहती थी। एक दिन जब जंगल के कुछ हाथी पानी पीने आए तो उन मछली ने नदी का पानी गंदा कर दिया ताकि हाथी पानी ना पी पाए। ऐसा उन्होंने कई दिनों तक किया। फिर गर्मी का मौसम आया। गर्मी के आने से नदी का पानी सूखने लगा, जिससे मछली मरने की हालत में आ गई। जब हाथी पानी पीने आए तो उन्होंने देखा नदी के सूखने से मछली मर रही है। इसलिए उन्होंने जंगल के दूसरे कोने से पानी अपनी सूंड में भरकर नदी में डालना शुरू कर दिया। कुछ समय के बाद नदी में पानी भर गया, जिससे सभी मछलियां फिर से जी उठीं और सब मछलियों ने मिलकर हाथियों से माफी मांगी। ऐसे और मजेदार वीडियो के लिए फॉलो करें।